हाय एवरीवन, आज जो हम डिस्कस करेंगे वो करेंगे ऑटोमोबाइल में केस स्टडी को। और केस स्टडीज करने से पहले हम आपको बताएंगे कि किस तरह के प्रॉब्लम हो सकते हैं। कस्टमर हमारे पास आए और किस तरीके से उन्होंने अपनी गाड़ी को हमारे पास इंट्रोड्यूस करवाया और उसके बाद हमने कैसे उनके मसले को रिजॉल्व किया और कैसे डायग्नोज हुआ और किस तरीके से हम अप्रोच कर सकते हैं। कस्टमर एक स्क्रीनिंग नॉइस लेके आया तो हम उसको समझने के लिए क्या करें, ये देखें, ये नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं, बल्कि ये हमें इसको देखने के लिए ये हमारे पास गाड़ी आई एक नॉइस लेके। इंजन से नॉइस आ रही थी, हाई आरपीएम पे नॉइस बढ़ती चली जा रही थी। जब पानी का स्प्रे किया तो वो नॉइस में वेरिएशन आ रहा था, यानी वॉइस चेंज होती जा रही थी। इसी तरीके से जैसे जैसे एक्सीलरेटर दे रहे थे वॉइस चेंज हो रही थी और उसमें एक्सीलरेटर कम करने पे नॉइस की आवाज़ बिल्कुल डिफरेंट होती चली जा रही थी। कस्टमर इस आवाज़ से बहुत ज़्यादा परेशान था और वो ये समझ रहा था कि कोई बहुत बड़ा फेलियर हो गया गाड़ी में। लेकिन जब हमने इंस्पेक्ट किया तो हमें मालूम चला, एक तो हमारी आइडलर पुली में थोड़ी सी प्ले है, उसके साथ साथ बेल्ट जो है वो डिफॉर्म हो चुकी है। अब ये जो भी नॉइज़ क्रिएट मेनली जो हो रही थी वो बेल्ट की वजह से हो रही थी। बेल्ट बिल्कुल इस तरह से डिफॉर्म हो जाती है जैसे इसके ऊपर जो हम निशान देख रहे हैं, यानी यही निशान की बेल्ट को ख़राब होने की एक निशानदेही कर रही है। अब इसकी एक पहचान ये है कि जब हम 1 इंच में ये बेल्ट के निशान देखेंगे क्रैक्स के, तो 1 इंच में 3 क्रैक्स हैं, तो इट्स मीन कि बेल्ट 80% बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो इस बेल्ट में आप देख रहे हैं 4 निशान दिख रहे हैं और इसी तरीके से हमने इस चीज़ को डायग्नोज किया। जैसे ही बेल्ट रिप्लेस हुई, गाड़ी के अंदर से नॉइज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई और गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई। तो ये एक सिंपल तरीका था डायग्नोज करने का कि किस तरीके से हम अपने प्रॉब्लम को रिज़ॉल्व करते हैं। साथ-साथ हमें आइडलर पुली में जो कि थोड़ी एक्सेस प्ले थी वो भी चेंज कर दी। तो अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।